एक गांव में रामू नाम का किसान रहता था। उसके पास एक वफादार कुत्ता था जिसका नाम मोती था। रामू के पास एक छोटा सा खेत था जिसमें वो गेहूं और सब्जियां उगाता था करता। अगर कोई जानवर खेत में घुसने की कोशिश करता तो मोती भौंक कर उसे भगा देता। एक साल भारी सूखा पड़ गया, फसल बर्बाद हो गई और रामू बहुत दुखी हुआ। खेत सूना देखकर रामू की आंखों में आंसू आ गए। किसी ने वीडियो को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया, इसलिए कुत्ता रोने लगा।